Hello students, today we will discuss PCR methods and its application. PCR एक molecular technique है जिसको कि 1983 में first time Carey Mullis ने एक identical idea के through discover किया. ये एक मॉलिकुलर टेक्निक इस तरह से है जिसमें कि डीएनए का एम्प्लीफिकेशन होता है. डीएनए इज गेट एम्प्लीफाइड इन एन नंबर ऑफ अमाउंट. इन टू केसेस द डीएनए इज रिक्वायर्ड इन बल्क अमाउंट. वन व्हेन वी आर डीलिंग विद मॉलिकुलर टेक्निक्स ऑन माइक्रोब्स. हियर वी रिक्वायर बल्क अमाउंट ऑफ डीएनए विच कैन बी जनरेटेड ईदर बल्क रिप्रोडक्शन और बल्क जनरेशन ऑफ माइक्रोबियल कॉलोनी और द डीएनए आइसोलेटेड एम्प्लीफाइड थ्रू पीसीआर. इन अनदर टेक्निक व्हेन द डीएनए सैंपल इज अवेलेबल इन स्मॉल अमाउंट जस्ट लाइक इन फॉरेंसिक केसेस. द डीएनए सैंपल इज अवेलेबल इन वेरी स्मॉल अमाउंट विच कैन बी फर्दर एनालाइज फॉर फर्दर कंक्लूजन. सो दैट स्मॉल अमाउंट ऑफ डीएनए शुड मल्टीप्लाई बिफोर एनालिसिस. सो कैरी मुलिस ने 1983 में इस आइडेंटिकल आइडिया इनिशियल आइडिया को कॉइन किया एंड देन 1985 में सिटस कॉरपोरेशन ने इसको एक आइडिया के रूप में लिया और एक इन्वेंशन के रूप में जाना. 1989 में टाक पॉलीमरेज एंजाइम की खोज हुई और एज ए मॉलिकुलर ईयर उसको डिक्लेयर किया गया. देन 1993 में कैरी मुलिस को इस इन्वेंशन पर केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज मिला. सो दिस इज अबाउट द शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ पीसीआर. इनिशियली पीसीआर इज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन. इन दिस द टारगेटेड डीएनए और कंप्लीट डीएनए इज एम्प्लीफाइड बाय आर्टिफिशियल पॉलीमराइजेशन. दिस टेक्निक इज डील्स विथ इन विट्रो एम्प्लीफिकेशन ऑफ डीएनए इन लैब लेबोरेटरी कंडीशन. दिस इज बेस्ड ऑन द नॉर्मल रिप्लीकेशन ऑफ डीएनए इन साइड द सेल ड्यूरिंग द सेल डिविजन प्रोसेस. सेल डिविजन प्रोसेस के समय जो नॉर्मली डीएनए एम्प्लीफाई होता है उस थीम को ध्यान में रखते हुए इन विट्रो कंडीशन में डीएनए को एम्प्लीफाई करने की कोशिश की गई एंड दिस इज कॉल्ड एज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन. इट इज अ रिपीटेड रिएक्शन विच इन विच द sample DNA is get polymerized repeatedly for generation of bulk amount of DNA. In contrast with normal cloning, PCR technique provides multiple clones in a very short time period. This is also required for laboratory technique that the time required for amplification should be reduced. So, apart from this, in very short time period, we can generate large amount of DNA and with standard specifications. The purpose of DNA that I have already discussed to amplify a lot of double-stranded DNA molecule for further analysis. This is required for so many purposes and particularly for molecular taxonomy. So coming to the practical part, these are the chemicals required for complete PCR technique. The DNA template, that is target DNA, which is required for amplification, and then two primers complementary to 3' end of target DNA. Then we will require polymerase enzyme. First polymerase enzyme, that is called as TAC polymerase, which was isolated from a bacteria, Thermus aquaticus. The speciality of this enzyme is particularly this is active for higher temperatures. So with the presence of this enzyme, the target DNA is get amplified starting with primer and DNTP, that is deoxynucleoside, adenine, guanine, cytosine, thymine, or sometimes uracil when we are dealing with RNA. So these are called DNTPs. Along with that, we will require buffer for generation of environment
we use tris SCl buffer of pH 9. The reaction is performed under the presence of divalent cation, magnesium ion as primer annealing and template denaturation and enzyme activity. Magnesium ion is required, and a monovalent potassium ion is also required for this complete PCR reaction. So coming to the steps involved, first step is denaturation. Denaturation means separation of double-stranded DNA into single-stranded. Denature karna hai. Double-stranded DNA hamara jo hai, wo hydrogen bond se do anti-parallel chains jude hue hai. So initially, with increase of temperature up to 90 to 98 degrees centigrade, the reaction mixture is subjected to this temperature, and both the strands of DNA get separated. The hydrogen bond get denature. So this process is called as denaturation. जो दो हमारे हाइड्रोजन बॉन्ड्स दो एंटी पैरेलल चेन्स जो डीएनए के हैं उनके बीच हाई टेम्परेचर के कारण हाइड्रोजन बॉन्ड्स जो है वो डिस्टर्ब होते हैं और उसके कारण हमारे जो दो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स हैं वो अलग हो जाते हैं. दिस टेक्स 1 to 2 minutes. देन दिस इज द डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन. दिस इज आवर DNA template जिसका कि हमको amplification करना है. यहाँ direction दिया गया है two anti-parallel chains. These are joined with hydrogen bonds. So during denaturation at 90 to 98 degree centigrade, here I am showing 94 degree centigrade temperature, both the strands are get separated due to denaturation of hydrogen bond. Then step number two, this is called as annealing. Annealing means to cool down the reaction. Suppose सारी reaction जो है एक test tube में है. आप imagine करिए कि एक test tube में हमने सारे requirements जो थे, जो हमने पिछले slides में list किए थे, वो सारे requirements हमने एक test tube में perform किए हैं और DNA जो है वो denature हो चुका है. अब उसी reaction mixture को हमको cool करना है. That cooling is up to 40 to 60 degree centigrade temperature. In this case, primer base pair जो है वो complementary bases के साथ attached होगा और उनके बीच hydrogen bonds जो है वो फिर से बनेंगे. This is also renaturation of primers to the initial DNA strands. In this picture, here two strands initially get separated during denaturation process, and during annealing, the primers get attached to the 3' end of the both separated strands. This is sense strand and this is anti-sense strand of DNA, and these two are primers. This is reverse primer that is attached to the 3' end and it is having 5' free end, and this is anti-sense strand having forward primer attached to the 3' end and it is having 5' free end. The third step is extension. Extension मतलब लंबाई में बढ़ाना. हमारे दोनों DNA strand से primer जुड़ चुका है, अब हमको नया DNA strand synthesize करना है जिसकी की लंबाई बढ़ानी है. Now in this step, the temperature is again shifted to 72 degree centigrade, which is ideal for polymerase enzyme. That polymerase enzyme we have already added in the reaction mixture, that was TOC polymerase. DNTP जो free हमारे reaction mixture में है, वो DNTP इस polymerase enzyme के presence में लंबाई में primer के साथ में जुड़ते जाते हैं और हमारा जो DNA strand है वो लंबाई में बढ़ता जाता है. ये जो extension process है, ये repeated process होती है. इसको 30 से 40 बार repeat करते हैं, इसलिए chain reaction इसको हम कहते हैं. So this extension process is repeated at 72 degree centigrade temperature for 30 to 40 minutes. For each time we go for extension and then we go for again denaturation, again extension, again denaturation, again extension, and repeated up to 30 to 40 cycles. In each cycle the DNA is get extended. Here the primer was attached to the new DNTPs and the chain, newly synthesized chain, is get extended for forward direction.
after one cycle we get like this. This was initial first strand and second strand, and after one cycle the extension of one initial and one newly synthesized. Here again one initial and one newly synthesized. So we get one cycle, after one cycle we get two double-stranded DNA. This is the complete process. Initially we are having this small DNA. After denaturation, two strands are get separated. After annealing, the primers are attached, and repeated extension in presence of these DNTP and in presence of DNA polymerase enzyme, the repeated cycle, we get so many double-stranded DNA in our reaction mixture. These are the instrument models which are available in market by different companies. Very small setup is there, some key buttons and the sample holder. These are the pictures. Alag alag companies apne apne hisab se alag alag attachments ke saath mein humko ek setup provide karti hai. This setup is called as PCR machine. So coming to the aspects of PCR, this PCR actually provides specificity in the reaction. जो भी हमने DNA strand डाला है reaction mixture में, characteristics उसके maintain रहते हैं denaturation के बाद भी, और उन्हीं characters के साथ newly synthesized DNA जो है वो बनता है. Then second aspect है हमारा benefit है efficiency. The instrument जो है वो greatly efficiently काम करता है और competently जो नया synthesized DNA हमको है वो provide करता है. And then accurate and loose to the original fidelity. It confirms the fidelity. हमारा जो काम है वो बहुत accurately होता है. जिस भी DNA को हमने initially sample के form में लिया है उसी DNA के amplified जो groups हैं, amplified material जो है वो हमको मिलेंगे. Now coming to the factors for optimal PCR, ये जो reaction है वो explanation में और understanding में जितनी easy लगती है उतनी वो easy actually perform करने के लिए नहीं है. There are so many factors which are to be considered for precaution during handling this. First thing that we have to remember is selection of primer. हमको correctly design primer, ये primer जो है वो उसको use करना होगा. Exactly किस location पर हमको DNA को amplify करना है या complete DNA amplify करना है, that decides कि which primer we are using. And so selection of this kind of primer is done very accurately, and there should not be any dimer or hairpin formation. नहीं तो हमारा एक्सटेंशन का काम जो है वो नहीं होगा. और प्राइमर की लेंथ भी बहुत ज़रूरी है, बहुत लंबे प्राइमर्स जो हैं वो बहुत हर्डल क्रिएट करते हैं. सो सिलेक्शन ऑफ प्राइमर इज वेरी बेसिक रिक्वायरमेंट एंड बेसिक इंपॉर्टेंट फैक्टर टू कंप्लीशन ऑफ दिस PCR. एंड देन सेकेंड वन इज DNA पॉलीमरेज. इनिशियली टैक पॉलीमरेज एंजाइम जो था उसको इन्वेंट किया गया, उसको उसको बहुत अच्छा प्रूफ भी किया गया. This TAC polymerase enzyme is isolated from bacteria, Thermus aquaticus. ये hot springs में पाया जाने वाला bacteria है, और ये exonuclease activity बहुत अच्छे से show करता है. Heat resistant होता है, 95 degree centigrade पर वो active होता है, और इसकी जो half-life है 1.6 hours में. तो complete 1.6 hours में यदि हमारा एक PCR generation complete हो जाए तो ये सबसे अच्छा enzyme होता है. Apart from that there are some other enzymes are all available. This is Thermotoga maritima bacteria, again isolated from this bacteria. This is called as TMA. इसकी जो half life है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, और इसकी जो polymerase one activity जो है उसके लिए ये जाना जाता है. Mostly इसको हम कुछ specific reactions में use करते हैं. फिर PFU एक और एक DNA polymerase है जो Pyrococcus furiosus बैक्टीरिया से आइसोलेट किया गया था. ये बहुत टारगेटेड होता है, इसकी जो एरर रेट्स हैं बहुत कम होते हैं. हाउएवर ये एंजाइम जो है वो काफ़ी कॉस्टली होता है, एंड देन वेरी स्पेसिफिक केसेस में इनको हम यूज़ करते हैं.
उसके बाद वेंट पॉलीमरेज या टीएलआई पॉलीमरेज, ये एक और एंजाइम ढूंढा गया था थर्मोकोकस लिटोरेलिस बैक्टीरिया से। इसकी जो हाफ लाइफ है वो काफ़ी बड़ी है, 7 आवर्स तक ये काम कर सकता है, पर स्टिल ये अंडर प्रोसेस में है। कॉमनली जो है वो टॉक पॉलीमरेज थर्मस एक्वाटिकस जो है उसको यूज़ किया जाता है इन जनरल लेबोरेटरीज। देन थर्ड फैक्टर है, दिस इज अनीलिंग टेम्परेचर। अनीलिंग टेम्परेचर मैंने बताया था 72 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो सकता है, 40 डिग्रीज तक हम उसको नीचे कर सकते हैं, बट डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ डीएनए और डिपेंडिंग अपॉन द एप्लीकेशन व्हाट टाइप ऑफ आउटपुट इज रिक्वायर्ड अकॉर्डिंगली वी कैन डील विद दिस अनीलिंग टेम्परेचर। दिस शुड मस्ट बी लो इनफ टू एनेबल द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ प्राइमर एंड हाई इनफ टू प्रिवेंट द एम्पलीफिकेशन ऑफ नॉन टारगेटेड साइट। तो ये दो चीज़ें हमको ध्यान रखनी है कि इतना कम हो कि अनीलिंग हो जाए, हाइब्रिडाइजेशन हो जाए, और इतना ज़्यादा हो कि जो एम्पलीफिकेशन है नॉन टारगेटेड साइट का उसको वो अलाउ ना करें। देन नेक्स्ट है मेल्टिंग टेम्परेचर। मेल्टिंग टेम्परेचर टीएम, हम इससे फेमिलियर हैं इस टर्म से। ये टीएम डिसाइड करता है कि जीसी कंटेंट कितने ज़्यादा है, एंड दिस इज़ द फॉर्मूला, एंड अकॉर्डिंगली हम अपने रिएक्शन मिक्सचर का टीएम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, एंड देन उस हिसाब से हम अनीलिंग टेम्परेचर डिसाइड करेंगे। अगेन जीसी कंटेंट कितने हैं हमारे सैम्पल डीएनए में, दैट ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। आइडियली 50% जीसी कंटेंट होने चाहिए। नो पॉली सी एंड पॉली जी, ये भी हमको ध्यान रखना है कि हमारे डीएनए स्ट्रैंड में पॉली सी और पॉली जी ना हो, ताकि हमारा अनीलिंग जो है वो सही और नॉन स्पेसिफिक हो जाए। फाइनली ये जो पीसीआर रिएक्शन हमारा होगा, तो उसका एंड रिजल्ट क्या होगा, कैसे आप उसको इंश्योर करोगे कि हमारा डीएनए एम्पलीफाई हो चुका है और हमारा प्रोडक्ट साइज कैसा है, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अगारोस जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस। वी सेटअप सबमरीन जेल और अगारोस जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस एंड आवर पीसीआर प्रोडक्ट इज रन थ्रू दैट, एंड इन दिस जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस वी एड सम नोन सीक्वेंसेस ऑफ डीएनए विद कंपैरिजन विद दैट वी आइडेंटिफाई द स्पेसिफिक मॉलिकुलर साइज ऑफ आवर रिक्वायर्ड डीएनए एंड द स्टैंडर्ड डीएनए। वी कंपेयर दिस एंड द थिकर बैंड्स विच आर ऑब्जर्व आफ्टर जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस कन्फर्म्स द डीएनए इज गेट एम्पलीफाइड, अमाउंट जो डीएनए का है वो एम्पलीफाई हो चुका है स्पेसिफिक साइकिल्स के बाद। तो इनिशियली जब हम फर्स्ट टाइम इस तरह की कोई एक्सपेरिमेंट रन करते हैं, तो हमको जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस करके कंफर्म करना है वेदर द रिएक्शन इज गोइंग ऑन प्रॉपरली एंड रिकवरी ऑफ दिस थिकर बैंड्स एंड द पोजिशन ऑफ दिस थिक बैंड इन कंपेरिजन विद लैडर। तो लैडर हमको हेल्प करेगा कि हमारा जो सीक्वेंस है, जो हमारा टारगेट सीक्वेंस है, वही एम्पलीफाई हुआ है, उसके अलावा दूसरे नॉन टारगेट सीक्वेंस जो है वो एम्पलीफाई नहीं हुए हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि एक कंप्लीट डीएनए को हमको एम्पलीफाई करना होता है, तब हमको उस समय लैडर की जरूरत नहीं पड़ती, बट अदरवाइज द प्रेजेंस ऑफ थिकर बैंड एंड द पोजिशन ऑफ बैंड्स अलॉन्ग विद दिस लैडर कन्फर्म्स द प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ पीसीआर एंड प्रॉपर आइसोलेशन ऑफ प्रॉपर अवेलेबिलिटी ऑफ एंड रिजल्ट। नाउ कमिंग टू द स्कोप, हम ये पीसीआर क्यों करते हैं, हमारा पीसीआर करने का उद्देश्य क्या क्या है। क्लिनिकल डायग्नोसिस में हम इसको कर सकते हैं, जहाँ पे मैंने बताया कि फोरेंसिक साइंस में बहुत कम अमाउंट में सैंपल हमारे पास होता है, तो वहाँ पर इनिशियल सैंपल को हम पीसीआर से मल्टीप्लाई करेंगे, उसको हम अमाउंट में इंक्रीज करेंगे, ताकि हमारी फर्दर एनालिसिस के लिए बल्क अमाउंट में डीएनए अवेलेबल हो जाए। डीएनए सीक्वेंसिंग के लिए, जैसे मॉलिकुलर कैरेक्टराइजेशन करना है, किसी अननोन ऑर्गेनिज्म की मॉलिकुलर टेक्सोनॉमी करनी है, वहाँ पर फॉरेंसिक साइंस में। देन जीन मैनिपुलेशन एंड एक्सप्रेशन स्टडीज़, जहाँ पर हमने जेनेटिक मैनिपुलेशन किया है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से कोई नया इंसर्ट डीएनए के अंदर डाला है, तो उसको मैनिपुलेशन को कंफर्म करना है। कोई नया इंसर्ट यदि होगा तो डुप्लीकेशन हो रहा है या कोई लेंथ में बढ़ रही है डीएनए, तो उस डीएनए का मॉलिकुलर साइज जो है वो चेंज होगा, एंड दैट चेंज साइज कैन बी कंफर्म थ्रू द जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस।
अगेन जीनोमिक कंपैरेटिव स्टडीज कर सकते हैं, अननोन जीनोम हमारे पास है तो उनकी कंपैरेटिव स्टडीज कर सकते हैं। एंड फाइनली जीन क्लोनिंग पर्पस के लिए हमारे पास यदि जेनेटिक लाइब्रेरी करना है, हमने हमने किसी एक जीन को आइसोलेट किया है फ्रॉम एनी सोर्स, व्हेन बी आइसोलेटेड सम जीन एंड देन दैट जीन इज सीक्वेंस्ड एंड हैविंग अ प्रॉपर रिक्वायर्ड सिमेट्री, सो दैट स्मॉल अमाउंट ऑफ जीन इज गेट एम्प्लीफाइड फॉर जनरेशन ऑफ डीएनए लाइब्रेरीज एंड फॉर फर्दर जीन क्लोनिंग पर्पज। सो दीज आर द स्कोप ऑफ पीसीआर। एक सिंपल प्रोसेस, सिंगल कॉमन स्टेप है और हमारे बहुत सारे उसके एप्लीकेशंस हैं। सो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ पीसीआर, जिसमें कि वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ डीएनए इज रिक्वायर्ड पर टेस्ट, रिजल्ट कम वेरी क्विकली विद इन वन डे। जैसे मैंने कहा कि टॉक पॉलीमरेज की जो शेल्फ लाइफ है वो 1.6 आवर्स है, तो विद इन दैट पर्टिकुलर टाइम एंड देन आफ्टर डीएनए जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस वी कैन कम टू द कंक्लूजन दैट द पीसीआर इज कंप्लीटेड एंड आवर जो प्रोसीजर है, हमारा जो प्रैक्टिकल है, जो हमारा रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो चुका है। एंड अगेन द एडवांटेज इज देयर फॉर वी डू नॉट रिक्वायर एनी रेडियो एक्टिव मटीरियल फॉर दिस एक्सपेरिमेंट। सम लिमिटेशंस आर ऑल्सो देयर फॉर पीसीआर। सीक्वेंस इंफॉर्मेशन शुड बी देयर विथ, जैसे हमने फैक्टर्स के लिए देखा था कि हमारे पास प्रॉपर सीक्वेंस इंफॉर्मेशन होने चाहिए, तभी तो हम कंफर्म करेंगे कि हमारा जो पीसीआर है वो प्रॉपर रिक्वायर्ड सीक्वेंस का ही एम्प्लीफिकेशन हुआ है। देन वी शुड नो द एम्प्लीफिकेशन साइज, कितने साइकिल्स हमको देना है वो हमको पता चलना चाहिए। देन यदि कोई एरर आता है तो एरर की पॉसिबिलिटीज को भी हमको ध्यान रखना है। देयर शुड बी सम इनहिबिटर्स, सो वी हैव टू नो अबाउट द सेंसिटिविटी टू इनहिबिटर्स। एंड ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कंटामिनेशन। हमारा टारगेट डीएनए के साथ साथ नॉन टारगेट डीएनए या हमारा इनिशियल डीएनए सैंपल कंटामिनेटेड है, तो जब हम पीसीआर रन करेंगे तो हमारे पास मल्टीपल टाइप्स ऑफ डीएनए भी आ सकते हैं। तो रिमूवल ऑफ कंटामिनेशन और आइडेंटिफिकेशन ऑफ कंटामिनेशन, ये एक सबसे बड़ा लिमिटेशन है। तो इनिशियल सैंपल शुड बी वेरी प्योर विथ नोन सीक्वेंस विथ प्रॉपर एम्प्लीफिकेशन साइज, और उसके बाद हम कंफर्म कर सकते हैं कि हमारा डीएनए जो है वो एम्प्लीफाई हुआ है रिक्वायर्ड डीएनए का। तो देर आर ऑलवेज चांसेस ऑफ कंटामिनेशन ऑफ अनादर डीएनए मटेरियल विच शुड बी टेकन अंडर कंसिडरेशन। दीज आर द एप्लीकेशंस दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द स्कोप। अगेन वी आर डीलिंग विद दिस फॉर स्लाइड डिटेल्स। फर्स्ट मॉलिकुलर आइडेंटिफिकेशन में मॉलिकुलर आर्कियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी, इकोलॉजी, देन डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, मॉलिकुलर टेक्सोनॉमी, जीनोटाइपिंग, प्रीनेटल डायग्नोसिस में भी इसका यूज़ होता है, म्यूटेशन स्क्रीनिंग, ड्रग डिस्कवरी एंड जेनेटिक मैचिंग। सो दीज आर द एप्लीकेशंस ऑफ पीसीआर विच आर कंसिडर अंडर मॉलिकुलर आइडेंटिफिकेशन। सो सेकेंड एप्लीकेशंस इज सीक्वेंसिंग मटेरियल, बायोइन्फॉर्मेटिक्स के लिए, जीनोम क्लोनिंग के लिए, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट्स के लिए हम जो पीसीआर प्रोडक्ट है उसको यूज़ कर सकते हैं। और थर्ड जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसका एप्लीकेशन है, साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस और जीन एक्सप्रेशन स्टडीज़ के लिए हम पीसीआर प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। हमने जो म्यूटाजेनेसिस किया है वो प्रॉपर साइट पे हुआ है कि नहीं उसका कंफर्मेशन करना है, तो हमारा जो पीसीआर प्रोडक्ट होगा वो और इनिशियल जो डीएनए है उसको हम कंपेयर करेंगे, और जो भी म्यूटेशंस के कारण जो भी चेंजेस हुई हैं उन चेंजेस को हम कंफर्म कर सकते हैं। एंड अगेन जीन एक्सप्रेशन स्टडीज दैट आई हैव ऑलरेडी डिस्कस, कि जब हम कोई डीएनए इंसर्ट जो है उसको एंटर करवाते हैं किसी क्लोन को, किसी छोटे से डीएनए फ्रैगमेंट को जब हम इंसर्ट कराते हैं तो वो प्रॉपर पोजीशन पे फिट हुआ है कि नहीं, और उसके बाद वो एक्सप्रेशन में हेल्प कर रहा है कि नहीं, इनके कन्फर्मेशंस को भी हम पीसीआर के थ्रू कर सकते हैं। सो हियर इज कंपैरिजन ऑफ पीसीआर एंड नॉर्मल क्लोनिंग मेथड्स। दीज आर द पैरामीटर्स विच वी कंसिडर फॉर कंपेरिजन। फाइनल रिजल्ट लगभग सेम है दोनों का। जो मैनिपुलेशन हो रहा है वो पीसीआर में इन विट्रो हो रहा है, जीन क्लोनिंग में इन विट्रो या इन वीवो दोनों कंडीशंस होती हैं। देन सेलेक्टिविटी ऑफ स्पेसिफिक सेगमेंट फॉर डीएनए कॉन्सेप्ट कॉम्प्लेक्स। तो यहाँ पर हमको फर्स्ट स्टेप में ही ध्यान देना पड़ेगा कि हमारा जो स्पेसिफिक डीएनए जो कॉम्प्लेक्स है वो यूज़ हो, यहाँ पर हमको लास्ट स्टेप में पता चलेगा।
क्वांटिटी जो है वो नैनोग्राम्स में लग चाहिए हमको यहाँ पर, यहाँ माइक्रोग्राम्स में चाहिए, क्योंकि ये यदि इन विवो प्रोसेस है तो नॉर्मली जो कंप्लीट डीएनए है दैट इज गेट क्लोन्ड। फिर बायोलॉजिकल रिएजेंट हमारे पास यहाँ टैग पॉलीमरेज चाहिए, यहाँ पर हमको रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, लाइगेज, वैक्टर एंड कंप्लीट बैक्टीरिया। देन ऑटोमेशन, दस यस पीसीआर इज ए ऑटोमेटिक प्रोसेस, ऑटोमेटिक दिस इज नॉट देन द पीसीआर इज नॉट लेबर इंटेंसिव। जीन को ले क्लोनिंग यदि इनविट्रो कंडीशन में हम लैब में जीन क्लोनिंग कर रहे हैं तो इट रिक्वायर्स अ स्किल्ड लेबर। एरर की प्रोबेबिलिटी, यहाँ पर यदि हमारा डीएनए सेगमेंट प्रॉपर है तो एरर की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, यहाँ पर एरर की प्रोबेबिलिटी कंपेरेटिवली ज़्यादा होगी। पीसीआर के एप्लीकेशंस हमने डिस्कस किए, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं अलग अलग फील्ड्स में, मॉलिकुलर बायोलॉजी में हम पीसीआर को यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर इनके एप्लीकेशंस जो हैं वो कंपेरेटिवली लेस है। यस द अकॉर्डिंग ऑन द बेसिस ऑफ कॉस्ट वी कैन कंपेयर PCR as a costly system, costly activity as compared to the gene cloning. This is less cost. User skill not required. This required a user skill and time for typical experiment 2 to 4 hours, and this is also required 2 to 4 hours. So here, as per the comparison, PCR is very definite and very strong. Result oriented process as compared to the gene cloning. Now coming to the variations as per requirement, जैसा कि मैंने बताया कि PCR एक basic technique है जिसमें कि हम enzyme के presence में और raw material जो DNTP है उनके presence में किसी desired DNA material को amplify कर सकते हैं। तो ये जो इतनी short की process है, बहुत छोटे 3 स्टेप में ये कंप्लीट प्रोसेस होती है, उनमें हम कुछ वेरिएशंस कर सकते हैं एज पर अवर रिक्वायरमेंट, एज पर एप्लीकेशंस। सो देयर आर सम वेरिएशंस इन पीसीआर मेथड एज पर देयर एप्लीकेशंस। सो कंसिडरिंग दीज आर बाय वन, वेरी फर्स्ट वन इज द इनवर्स पीसीआर। इसमें हम अननोन डीएनए सीक्वेंस जो हमारे पास है उसको नॉन डीएनए सीक्वेंस के साथ कंपैरेटिवली स्टडी करते हैं और साथ साथ में दोनों को एम्पलीफाई करते हैं। इस एम्पलीफिकेशन में क्या होगा कि कोई नॉन डीएनए सीक्वेंस हमारे पास होगा और हमारा जो सैंपल है वो अननोन डीएनए का है, उन दोनों को हम एम्पलीफाई करते हैं और एंड रिजल्ट को हम कंपेयर करते हैं। वी कैन अंडरस्टैंड दिस विद द हेल्प ऑफ दिस डायग्राम। दिस इज नॉन सीक्वेंस, the green one is known sequence and the blue one is unknown sequence. This symbol is for restriction site, this is inverse PCR primers and this is sequencing primers. So these are the unknown sequences and this green one is the known sequence. Initially hum restriction digestion karenge aur hamare paas yahan par aise staggered end aa jayenge, स्टिकी एंड आ जाएंगे, एंड देन द डीएनए इज सब्जेक्टेड टू सेल्फ लाइगेशन। आफ्टर दिस वी गेट दिस नोन सीक्वेंस एंड अ सर्कुलर डीएनए विथ अननोन सीक्वेंस। नाउ गोइंग टू द इनवर्स पीसीआर, वी सेपरेट बोथ द स्ट्रैंड्स एंड रिपीटेड वी आर यूजिंग प्राइमर्स फॉर दिस एंड ओनली, and after amplification the unknown sequences get amplified. Second application, second type of PCR is reverse transcription. This is very common, we are hearing this RT-PCR nowadays very commonly and very repeatedly. This is reverse transcription, that amplification of DNA from RNA. Initially RNA हमारा सैंपल होता है, उस RNA से हम DNA कन्वर्ट करेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से, एंड देन दिस DNA इज गेट एम्पलीफाइड फॉर फर्दर एनालिसिस। दिस इज ऑल्सो यूज फॉर लोकेशन एंड पोजिशन ऑफ एक्सॉन्स एंड इंट्रॉन्स इन अ DNA सेगमेंट्स। दिस ये जो प्रोसेस है ये हम दो स्टेप्स में कर सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में हमारे पास mRNA होगा, इस mRNA को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से हम DNA में कन्वर्ट करेंगे, एंड देन दिस DNA इज गेट एम्पलीफाइड बाय PCR साइकिल्स। आफ्टर 2 साइकिल्स वी गेट दिस
two sets of double stranded DNA, and this double stranded DNA is further used for analysis. ये एक और मेथड है जिसमें कि टू स्टेप RT-PCR करते हैं. पहली बार हमारे पास mRNA है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से उसका DNA बनेगा. ये फर्स्ट DNA जो है उसमें हम स्पेसिफिक प्राइमर्स यूज़ करेंगे और स्पेसिफिक साइट्स को हम एम्प्लीफाई करेंगे, एंड आफ्टर स्पेसिफिक एम्प्लीफिकेशंस हमारे पास जो है सेकेंड साइकिल में PCR प्रोडक्ट आएगा. इस PCR प्रोडक्ट को हम फर्दर एनालिसिस के लिए यूज़ कर सकते हैं. नाउ दिस DNA इज कॉम्प्लीमेंट्री टू दिस mRNA. थर्ड मेथड है क्वांटिटेटिव रियल टाइम PCR, QRT-PCR. दिस इज कॉमनली यूज आजकल जो यूज होती है. इनमें हम जो फ्लोरोसेंट डाइज हैं उनको यूज़ करते हैं, जिसको कि साइबर ग्रीन, ईवा ग्रीन या फ्लोरोसेंट रिपोर्टर प्रोब्स के नाम से जाना जाता है. कॉमनली ये मार्केट में अवेलेबल होती हैं. दिस प्रोब्स आर डाइजेस्टेड इन सच ए वे दैट दे अनील इन अ स्पेसिफिक रीजन. यहाँ पे हमको पता चलेगा कि प्रॉपरली हमारा PCR जो है वो वर्क कर रहा है कि नहीं, और हमारे टारगेटेड DNA में उस फ्लोरोसेंस के प्रेजेंस को हम डिटेक्ट कर सकते हैं. हियर इन दिस पिक्चर दिस इज अवर DNA अलॉन्ग विथ साइबर ग्रीन. दिस इज फ्री साइबर ग्रीन मॉलिक्यूल एंड दिस इज टैग पॉलीमरेज एंड दिस इज बाउंड साइबर ग्रीन मॉलिक्यूल. When this bound cyber green molecule is attached in the specific region, after PCR run, हमको पता चल जाएगा. This show the fluorescence and confirmation of proper targeted DNA के proper amplification को confirm करेगा. Then next one is LMPCR या ligation mediated PCR. यहाँ पे हमको DNA के छोटे छोटे जो ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड लिंकर्स हैं उनको हम यूज़ करना है. दे लिंकर्स जो है वो सबसे पहले लाइगेट होते हैं फ्रैगमेंट टारगेट DNA के साथ में, एंड प्राइमर्स जो है वो उन लिंकर्स के साथ जाकर एम्प्लीफाई अटैच्ड होते हैं, अनील होते हैं, और उनको फिर एम्प्लीफाई करने में हेल्प करते हैं. यहाँ पर हमको मोस्टली DNA फिंगरप्रिंटिंग में हम इस मेथड को यूज़ करते हैं, जहाँ पर हम लिंकर्स को पहले से स्पेसिफाई करेंगे. वो लिंकर्स जो है वो टारगेटेड DNA के पर्टिकुलर पोर्शन से जाकर अटैच्ड होंगे, एंड देन प्राइमर्स आर अटैच्ड टू द लिंकर्स फॉर फॉरवर्डिंग द PCR रिएक्शन. दिस इज मोस्टली यूज फॉर DNA डैमेजेस टू रिवील द DNA प्रोटीन इंटरेक्शन इनसाइड द लिविंग सेल. DNA डैमेजेस को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज होता है, और सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक यदि किसी म्यूटेशन के कारण हुआ है तो आगे फिर लिंकर्स जो है वो फॉरवर्ड प्रोसेस जो है वो नहीं कर पाएंगे. हियर दिस इज नॉर्मल DNA गेट डाइजेस्टेड. यहाँ पर हमने वहाँ पर एक प्रॉपर लिंकर अटैच किया है, एंड देन लिंकर जो है वो प्राइमर के साथ जुड़कर फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड डायरेक्शन में इस PCR को परफॉर्म करेगा. देन नेक्स्ट वन इज मल्टीप्लेक्स PCR, एम्प्लीफिकेशन ऑफ मल्टीपल टारगेट्स इन अ कॉमन PCR एक्सपेरिमेंट. एक बार में हम एक से ज़्यादा टारगेट्स, तो हमको हर जगह के लिए अलग अलग मल्टीपल प्राइमर्स लगेंगे यहाँ पर, जिससे कि हम एक से ज़्यादा टारगेट्स को एक कॉमन PCR एक्सपेरिमेंट में फुलफिल कर सकें. यहाँ पर हम दो तरह से काम कर सकते हैं, सिंगल टेम्पलेट PCR और मल्टीपल टेम्पलेट PCR, जिसमें कि सिंगल जीनोमिक DNA के सेवरल पेयर्स को फॉरवर्ड और रिवर्स प्राइमर्स के साथ एम्प्लीफाई करते हैं. और यहाँ पर हम मल्टीपल टेम्पलेट्स ले सकते हैं, एक साथ बहुत सारे DNA के टेम्पलेट्स होंगे और उतने ही सारे प्राइमर्स होंगे, और सारे मल्टीपल टेम्पलेट्स जो हैं वो अलग अलग प्राइमर्स के साथ में PCR में पार्टिसिपेट करेंगे. सो एट अ टाइम हम मल्टी टारगेट्स को एक सिंगल PCR एक्सपेरिमेंट में यूज़ कर सकते हैं. तब करते हैं जब हमारे पास जीनोम मिक्सचर आया है, और उस जीनोम मिक्सचर को अननोन सैम्पल से जीनोमिक स्टडीज़ के लिए हमको करना है. तो मल्टीपल जीन कंसोर्टियम जीन्स हमारे पास हैं, तो उनको सारों को हम मल्टीप्लाई कर लें, सारों को एम्प्लीफाई कर लें, और सारे बल्क में जो आएंगे हमारे पास मल्टीपल टाइप्स ऑफ DNA, उनको हम फर्दर मॉलिकुलर टैक्सोनॉमी के लिए यूज़ कर सकते हैं. सो जीनोमिक स्टडीज कैन बी परफॉर्म विथ दिस मल्टीप्लेक्स PCR मशीन. हियर प्राइमर सेट 1, प्राइमर सेट 2, प्राइमर सेट 3 एंड 4, सो ऑन. सो दिस काइंड ऑफ दिस इज ट्रेडिशनल एंड दिस इज मल्टीप्लेक्स PCR. फॉर दिस वी आर यूजिंग 4 वायल्स
एंड फॉर दिस वी आर यूजिंग अ सिंगल वायल विथ फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सैम्पल्स अलॉन्ग विथ फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्राइमर सेट. तो ये थोड़ी सी एक शॉर्टकट प्रोसेस होती है जिसमें कि बहुत बल्क अमाउंट में हमारे पास अलग अलग टारगेट का एम्प्लीफाइड फॉर्म जो है वो अवेलेबल हो जाता है. ये मल्टीप्लेक्स पीसीआर, जैसे मैंने कहा कि इसके बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं पैथोजन आइडेंटिफिकेशन के लिए. तो होस्ट और पैथोजन के पास साथ हमारा यदि मिक्सचर है तो दोनों अलग अलग एम्पलीफाई होंगे और पैथोजन किसी होस्ट के साथ एसोसिएटेड है ये हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं. हाई थॉट फूड सीक्वेंसिंग के लिए एस एन जी जीनोटाइप्स टैपिंग के लिए, देन म्यूटेशन एनालिसिस के लिए जीन डिटेक्शन एनालिसिस, टेम्पलेट क्वांटिफिकेशन, लिंकेज एनालिसिस, आरएनए डिटेक्शन एंड फॉरेंसिक स्टडीज के लिए मल्टीप्लेक्स पीसीआर जो है वो कॉमनली यूज होता है. नेक्स्ट वन इज इंस्टीट्यू पीसीआर, दिस इज ऑल्सो नोन एज आईएसएच. दिस इज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन दैट एक्चुअली टेक्स प्लेस इन द स्लाइड, एक ग्लास स्लाइड, माइक्रोस्कोपिक स्लाइड के ऊपर इस चीज को हम, इस पीसीआर को हम परफॉर्म करते हैं. दिस इज परफॉर्म ऑन फिक्स टिश्यूज और सेल. एक ग्लास स्लाइड के ऊपर हम टिश्यूज को फिक्स करेंगे या सेल लाइंस को हम स्प्रेड करेंगे एंड देन दीज आर यूज फॉर डिटेक्शन ऑफ प्रेजेंस ऑफ एनी काइंड ऑफ फॉरेन डीएनए. मोस्टली इस तरह की स्टडीज वायरस के प्रेजेंस को डिटेक्ट करने के लिए करते हैं. सेल्स में यदि वायरस का प्रेजेंस है, ट्यूमर सेल्स में इन्फेक्शन है या किसी पर्टिकुलर जीन एक्सप्रेशन स्टडीज में जहां हमने जीन इंसर्शन किया है, इस तरह की स्टडीज के लिए हम इंस्टीट्यू पीसीआर जो है वो यूज़ करते हैं. लुक एट दिस पिक्चर, दिस इज अ ग्लास स्लाइड हैविंग अ सेल्स ट्रीटेड विथ ट्रिप्सिन and then addition of master mix with DNTP, TOC polymerase enzyme and PCR buffer and primers. इसको हम कवर स्लिप से कवर करेंगे और उसको PCR मशीन के अंदर इंसर्ट करेंगे. PCR मशीन नॉर्मल एम्पलीफिकेशन प्रोसेस के थ्रू इस DNA को एम्पलीफाई करेगी एंड देन दिस DNA इज गेट एम्पलीफाइड इन ऑन दिस ऑन द सर्फेस ऑफ दिस स्लाइड ओनली एंड दिस इज डायरेक्टली यूज फॉर फर्दर एनालिसिस. Next one is nested PCR. This method involves two PCR machine to amplify specific DNA segment. In first PCR, the outer primer is set to amplify the segment of DNA product along with some non-specific sites. And in second PCR, the nested or internal primers are used, which pair only the specific regions. And the second product will be shorter than the first one. We can understand this with diagram. This is first round of PCR. Here, this is target DNA region, and this is non-specific binding of the primer along with outer primer. These are the outer primers. After first cycle of PCR, this first round of PCR. After this, this is non-specific multiplication amplification, and this is non-specific amplification of DNA material. So we get these two sets identical, and this is specific binding set identical. After second setup of PCR, we get this type of specific. So this is the product of this specific binding, and now this non-specific amplification is not here. Next one is AFLP PCR. This is highly sensitive PCR based on detection of polymorphism in DNA. Mostly DNA polymorphism को detect करने के लिए हम करते हैं. The sample DNA is digested with tetra cutter and hexa cutters. These cutters are the enzymes which are digestion enzymes, which are restriction digestion enzymes, and the they are linked with the proper linkers and amplified for primers. Electrophoresis and visualization of band, highly sensitive and specific targeted DNA molecules are get amplified, and this the end result confirms whether there is polymorphism in DNA or not. Here in this picture, we are having this one set of sample DNA that initially it is get denatured and added with TOC polymerase, the primers, that these are two specific primers which can bind either end of the DNA strands, and these are the DNTP. The primers are so specific, they bind with the specific sites of the DNA, and only that
स्ट्रेंड इज गेट एम्पलीफाइड आफ्टर आफ्टर कंप्लीट साइकिल ऑफ पीसीआर. देन नेक्स्ट वन इज मिथिलेशन स्पेसिफिक पीसीआर, दैट इज एमएसपी पीसीआर. दिस इज यूज्ड फॉर आइडेंटिफिकेशन ऑफ पैटर्न ऑफ डीएनए मेथिलेशन एंड साइटोसिन यूरेनिन बाइंडिंग इनसाइड द जीनोमिक डीएनए. इन दिस प्रोसेस द टारगेट डीएनए इज फर्स्ट ट्रीटेड विथ सोडियम बाइसल्फेट विच कन्वर्ट्स अनमेथिलेटेड साइटोसिन बेसिस टू यूरेसिल एंड नाउ दिस यूरेसिल इज गेट आइडेंटिफाइड ड्यूरिंग द पीसीआर. And the depends upon this change is depend upon the methylation status. Initially, the DNA template and DNA target is methylated or not. These are some also types which is specifically used in some experiments. That is single cell PCR used to examine the quantities of rare genetic material. Single cell कोई changes हुई हैं या parental diagnostic studies हैं उनके लिए हम single cell PCR करते हैं. Immunological studies, neurological studies में या initially developmental problems हैं वहाँ पर हम use करते हैं. Then उसका ही just reverse colony PCR जहाँ पर हम bulk में स्क्रीनिंग के लिए हम कॉलोनीज लेते हैं बायोलॉजिकल कॉलोनीज दैट इज बैक्टीरियल इकोलाई या ईस्ट के क्लोन्स को यूज़ करते हैं और देन दे आर करेक्ट विथ लाइगेशन और प्लाज्मिड प्रोडक्ट्स. तो जैसे सिंगल सेल पीसीआर काम है उसकी का जस्ट रिवर्स है. यहाँ पर हमने बल्क अमाउंट में कॉलोनीज ली हैं डायरेक्टली कॉलोनीज आर यूज फॉर एज पीसीआर मटेरियल सैम्पल मटेरियल एंड देन पीसीआर इज कंडक्टेड टू डिटरमाइन इफ कॉलोनी कंटेन्स द डीएनए फ्रैगमेंट और प्लाज्मिड ऑफ इंसर्ट इंटरेस्ट. देन नेक्स्ट वन इज बॉक्स पीसीआर. In this method, the repetitive sequence elements in the bacterial genome, that is Streptococcus genome, single target यहाँ पर use होता है और multiples उसके multiple clones उनके बनते हैं single target के and this is used for fingerprint of bacterial species. Then competitive PCR, this is used for quantification of DNA using real-time PCR. Next one is touchdown PCR. This is used to reduce non-specific background by gradually lowering the annealing temperature as PCR cycling. Initially annealing temperature रखते हैं और gradually subsequent cyclings में जो annealing temperature है उसको reduce किया जाता है. But this reduction is taken into consideration the melting point, that is TM of the primer. TM जो है वो कम नहीं होना चाहिए प्राइमर, अदरवाइज जो है वो अनील नहीं होगा प्रॉपरली. देन सम स्पेसिफिक पीसीआर आल्सो परफॉर्म फॉर टिपिकल पर्टिकुलरली फॉरेंसिक स्टडीज. दीज आर फॉर कंपैरिजन ऑफ डिफरेंट सोर्सेस जहां से हमको डीएनए मिला है. देन हेयर पिन पीसीआर, दैट इज डीएनए एम्प्लीफिकेशन फॉर म्यूटेशनल डिटेक्शन. एंड दिस इज लास्ट वन इज पीसीआर एलाइजा. दिस पीसीआर प्रोडक्ट आर लेबल्ड विथ some enzyme linked antibodies and then after multiplication these are immobilized to ELISA plate and ELISA is done against the anti-oxygen and the PCR product is confirmed. So here the PCR and ELISA though both are performed simultaneously for any particular confirmation or conclusion, so this is called as PCR ELISA. So that's all for this. Thank you very much.